वालेकुम जी वीर जी की हाल है ठीक ठाक हो लो जी वीर जी माशाल्लाह शौक बनाने वाले कबूतर आ गए तगड़े कबूतर 30 पीसा सैटअप जिन्होंने चाहिए होंगे वही बंदा रबता करे चस्का बाल्टी परहेज करे तगड़ा सैटअप जिन्होंने चाहिए चिट्टे जालों के कबूतर ने माशाल्लाह शौक कर लो तो फिर रबता करो जिन्होंने चाहिए होंगे वही बंदा रबता करे तो चस्का बाल्टी परहेज करे। लोकेशन डस्का ते कारगो पूरा पंजाब नंबर 0320 62 41 254 माशाल्लाह जी शै वीडियो च होएगी वो ही भरावां नूं घल्लांगे ठीक है जिन्हें आप आके खड़ने ने आप आके लाइए ठीक है शौक करो तो राबते टैमो टैम करो चिट्टे जालों के कबूतर ने माशाल्लाह शौक कर लो जिन्हों चाहिए होंगे वही बंदा राबता करे तो चस्का बाल्टी परहेज करे। लोकेशन डस्का ते कारगो पूरा पंजाब नंबर 0320 62 41 254 माशाल्लाह 30 पीस ने जी शै वीडियो च वहानी है देनी हुई है धोखा फ्राड को नहीं है माशाल्लाह परिंदे ने ठीक है शौक कर लो ते राबते टैमो टैम करो माशाल्लाह बटेरे कबूतर का शौक करो जीरे कबूतर का भी शौक करो। नंबर 0320 62 41 254 लोकेशन डस्का ते कारगो पूरा पंजाब शौक करो ते राबते टैमो टैम करो।